إلهنا ما أعد لك مليك كل من ملك لبيك قد لبيت لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك والليل لما أنحلك والسابحات في الفلك على مجار المنسلات بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ سامعین و ناظرین نور الہدا کا آج ہم پڑھیں گے سبق نمبر 17 تو سبق نمبر 17 کی عبارت ہم نے وائٹ بورڈ کے اوپر لکھی ہوئی ہے تو آئیے پہلے ہم عبارت پڑھتے ہیں دو تین جملوں کی پھر ان دو تین جملوں کی ترکیب کریں گے پھر اس کے بعد ان دو تین جملوں میں جو مسئلے بیان کیے گئے ہوں گے وہ بیان کریں گے اور بعد میں ہم ترجمہ کریں گے فصل فی الوضوء ارکان الوضوء اربعۃ وہی فرائضہ الاول غسل الوجہ یہاں تک میں نے عبارت پڑھی اس کی ہم ترکیب کرتے ہیں فصل فی الوضوء کے بارے میں ہم نے پہلے بیان کیا ہے کہ لفظ فصل دو طرح کا ہوتا ہے ایک وہ جس کے بعد فی حرف جار نہ ہو اور ایک وہ جس کے بعد فی حرف جار ہو جس لفظ فصل کے بعد فی حرف جار ہو اس کے بارے میں ہم نے پڑھایا تھا نور الہدا کے اندر ہی کہ اس کو فصل ہی پڑھنا ہے اور جس کے بعد فی حرف جار نہ ہو اس کو آپ مبنی بھی پڑھ سکتے ہیں مربی پڑھ سکتے ہیں فصل اور فصلن لیکن جس کے بعد فی آ گیا اس کو فصلن ہی پڑھنا ہے یعنی مورب پڑھنا ہے اور یہ ہم نے بتایا تھا ما دین الاصول شرع اصول الشاشی اس کے اندر فصلن فی الخاصی والعام کے تحت لکھا ہوا ہے اس کو مورب بنائیں گے مبنی بالکل نہیں بنائیں گے تو یہ فصل ترکیب میں مبتدا معذوف حاضا کی خبر بنے گا اور فی الوضوئی جار مجرور مل کے فصل کے متعلق ہوگا جی. اب کوئی بندہ اعتراض کر دے کہ فصل تو مصدر ہے اور مصدر تو یہاں پہلی بات ہے ترکیب میں خبر نہیں بڑھ رہا پھر اس کے متعلق کر دیا تو اس کا جواب بھی ادھر ما دین الاصول میں لکھا ہوا ہے یہ فصل یا فاصل کے معنی میں ہے یا مفصول کے معنی میں ہے تو بہرحال ہم نے ترکیب کر دی ھذا مبتدا ہے جی فاصلن یہ مصدر ہے فی الوضوء فاصلن کے متعلق ہے یہ مصدر اپنے متعلق سے مل کر ھذا مبتدا کی خبر مبتدا خبر جملہ اسمیہ خبریہ اور قاعدہ اس پہ یہ لگتا ہے کہ پہلا معرفہ دوسرا نکرہ پکا قاعدہ ہے مبتدا خبر بنتے ھذا معرفہ ہے فصل نکرہ ہے جی ایک جملہ ہم نے اوپر والا جو عنوان ہے وہ پڑھ لیا ویسے بھی قاعدہ جو عنوانات ہوتے ہیں نا اکثر ترکیب میں مبتدا معذوف کی خبر بنتے ہیں ارکان الوضوء اربعۃن میں بالکل وہی ترکیب جو میں نے قاعدہ یہاں بتایا پہلا معرفہ دوسرا نکرہ کیا بنتے ہیں مبتدا خبر ارکان یہ نکرہ ہے الوضوء معرفہ ہے اور یہ بھی قاعدہ اپنی جگہ پہ ہے پکا ہے پہلا نکرہ دوسرا معرفہ مضاف مضاف الیہ بنتے لہذا ارکان مضاف ہو گیا الوضوء مضاف الیہ جب ارکان کی آگے اضافت ہو گئی تو اب معرفہ بن گیا معرفہ کی ساتویں قسم نکرے کا معرفہ کی طرف مضاف ہونا نا یہ نکرے کو معرفہ بنا دیتا ہے سمجھے ارکان معرفہ ہے اربعۃن نکرہ ہے پہلا معرفہ دوسرا نکرہ پکا قاعدہ مبتدا خبر جی ہم نے ترکیب یہاں تک کر دی وائی فرائضہ اس کی ہم ترکیب کرنے لگے جی واو استنافیہ ہی ضمیر مرفوع منفصل ہے ترکیب میں اکثر مبتدا بنتی ہے جی اکثر
جب یہ مبتدا ہو گئی تو فرائضہ، یہ اس کی خبر ہو گیا، مبتدا خبر جملہ اسمیہ خبریہ. یہ ہم بار بار بتا چکے ہیں، اسم ہے اس کے ساتھ ضمیر ہے، اسم کے ساتھ ضمیر ہے تو اسم مضاف ہوتا ہے، ضمیر مضاف ہے، پکا کہنا ہے. الاول غسل الوجی، الاول مبتدا ہے جی، غسل الوجی مضاف مضاف الیہ مل کے اس کی خبر ہے. دو معرفے اکٹھے آ جائیں تو مبتدا خبر بھی بن جاتے ہیں اور موصوف صفت بھی بن جاتے ہیں. ترجمے کے لحاظ سے دیکھا جائے گا یہ کیا ہے، یہاں یہ مبتدا ہے غسل الوجی اس کی خبر ہے. یہاں تک ہم نے جی ترکیب کر دی جی، ہم پڑھنے لگے ہیں جی جہاں تک ہم نے ترکیب کی ہے. یہ مبتدا وضو کے بارے میں فصل ہے جی، وضو کے بارے میں فصل، اس میں وضو کے مسائل بیان کیے جائیں گے. پہلا مسئلہ یہ ہے جی وضو کے ارکان چار ہیں. آگے دوسرا مسئلہ یہ ہے، واہیہ فرائضو دوسرے جملے میں، کہ یہ جو ارکان ہیں یہی وضو کے فرائض ہیں. اور آگے کہا جی پہلا ہے چہرے کو دھونا، پہلا رکن کہہ لو، پہلا فرض کہہ لو، وہ چہرے کو دھونا ہے جی. جتنا ہم نے پڑھا ہے اس کا ہم ترجمہ کرتے ہیں، یہ وضو کے بارے میں فصل ہے. وضو کے ارکان چار ہیں، اور ہیا کا مرجع ارکان ہے جی. وضو کے ارکان چار ہیں اور وہ ارکان وضو کے فرائض ہیں. یہ ہو ضمیر کا مرجع وضو ہے جی. وضو کے ارکان چار ہیں اور وہ ارکان وضو کے فرائض ہیں. پہلا رکن کہہ لو، پہلا فرض کہہ لو. پہلا فرض، پہلا رکن چہرے کو دھونا ہے. چہرے کے مصدر کی اضافت مفعول کی طرف، میں نے قاعدہ بتا دیا، نور الزام میں اکثر فعل متعدی کا جو مصدر اس کی اضافت ہوتی مفعول کی طرف. ویسے بھی قاعدہ ہے مصدر فعل متعدی کا ہو تو اس کی اضافت اکثر مفعول بھی کی طرف ہوتی. پہلا فرض چہرے کو دھونا ہے، یہاں تک جی ہم نے پڑھ لیا جی، یہاں تک جی. آگے میں عبارت پڑھنے لگا ہوں، پھر ہم اس کی ترکیب کریں گے اور بعد میں ہم سبق پڑھیں گے جی. وحده طولا من مبدا سطح الجبهة الى اسفل ذقن وحده ارضا ما بين شحمتي الاذنين. یہاں تک دو جملے ہم ترکیب کرنے لگے جی. واو استنافیہ، حد مضاف، ہو ضمیر مضاف الیہ، طولا یہ تمیز ہے جی، حده مضاف مضاف الیہ میں جو نسبت ہے اسے یہ تمیز ہے. آگے جا رہا ہوں جی، اب اس کو جوڑنے لگا ہوں. حد مضاف اپنے مضاف الیہ اور تمیز سے مل کر مبتدا. من حرف جار مبدائی مضاف، کیونکہ نکرہ ہے، سطحی بھی نکرہ، الجبہتی معرفہ. پہلے جتنے نکرے آئیں آخر میں معرفہ ہو تو سارے مضاف مضاف الیہ ہوتے ہیں، لہذا یہ مضاف، یہ مضاف مضاف الیہ، مضاف الیہ مضاف، الجبہتی مضاف الیہ، سطحی مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کے مضاف الیہ، وہ مبدا کا، مبدا مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کے مجرور امین جار کا، جار مجرور مل کے ظرف مستقر متعلق ہوئے ثابت کے. میم مبدا ہی میں نے متعلق کر دیا کس کے جی، توجہ سے سننا جی قاعدہ. آگے آ گئی الا اسفل زکن، الا حرف جار، اس سے پہلے اکثر مین آتا ہے، یہ مین آیا ہوا ہے. یہ جو الا حرف جار ہے، اگر الا انتہا بیان کرنے کے لیے ہو، انتہا، تو اکثر ترکیب میں حال بنتا ہے. اب یہاں انتہا بیان کرنے کے لیے، اور یہ حال بنے گا ثابتن کی ہوا ضمیر سے، وہ ہوا ضمیر ذو الحال ہے جی. میں نے قاعدہ بتا دیا، جہاں الا کا معنی انتہا ہو وہاں الا ترکیب میں اکثر حال بنے گا، اور یہ حال ہے. الا جار اسفالی، اس میں تفضیل ہے لیکن آگے چونکہ مضاف ہو رہا ہے اس لیے غیر منصرف جب مضاف ہوتا ہے اس پہ کسرہ کی جگہ پہ کسرہ آ جاتا ہے. غیر منصرف میں ہمیشہ دو سبب ہوتے ہیں، اگر علم ہو علم اور وزن فعل، علم نہیں وصف اور وزن فعل. لیکن یہاں چونکہ اضافت ہو گئی اس لیے کسرہ آ گیا کسرہ کی جگہ پہ. الا حرف جار اسفالی مضاف، الذاکر مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کے، الا جار کا مجرور، جار مجرور مل کے، منتہین کے متعلق، کس کے متعلق؟ کیونکہ انتہا بیان ہو رہی ہے، منتہین
वो सीगा सिफ्त उसमें हुआ ज़मीर उसका फ़ाइल और ये मुतालिक सीगा सिफ्त अपने फ़ाइल और मुतालिक से मिलके शिबा जुमला इस्मिया होके हाल और हुआ ज़मीर जुलहाल हाल मिलके साबितुन का फ़ाइल साबितुन सीगा सिफ्त अपने फ़ाइल और मुतालिक से मिलकर शिबा जुमला इस्मिया होकर हद्दुहु मुबतदा की खबर मुबतदा खबर जुमला इस्मिया खबरिया हुआ। जी मैंने पढ़ दिया, इसकी तरकीब पढ़ने लगाऊँ जी, बिल्कुल आसान है। अर्जन की तरकीब वही है जो हमने तूलन की पढ़ी, दोबारा दोहराऊंगा नहीं। हद्दुहु मुजा मुजाफिल है और ये तमीज़ मिलके मुबतदा है जी। मा बैना शहमत ये लूजू नहीं, इसकी तरकीब करने लगा हूँ, पहले भी शायद गुजरी होगी। मा मौसूला, जो भी मन और मा मौसूला हो उनको मौसूफा भी बना सकते हैं, ये नाहव का कायदा है। चाहे मा मौसूला कह लें या मा मौसूफा कह लें। बैना ज़रफ शाह माता यिल, ये असल में था शाह मातईन, इजाफत हो गई इसलिए नून गिर गया। शाह माता यिल नून गिर गया तो बन गया शाह मातई, ये मुजाफ है। अल उजू नहीं मुजाफिल है, मुजा मुजाफिले मिल के बैना का मुजाफिल है, मुजा मुजाफिले मिल के मफूले फी हुआ साबाता का, ये पक्का कायदा है। जहाँ माँ मसूला या इसमें मसूला के बाद खाली जार मजरूर आ जाए या खाली ज़रफ़ आ जाए तो वहाँ फेल निकालते हैं, इसलिए कि सिला हमेशा जुमला होता है। बैना मुजाफ, ये मुजाफिल है, अलुजुनैन मुजाफिल है, मुजा मुजाफिल मिल के मुजाफिल है, बैन का बैन मुजा मुजाफिल मिलकर मफूल फ़ी हुआ साबाता फ़ेल का, साबाता फ़ेल अपने फ़ाइल मफूल फ़ी से मिलकर जुमला फ़ेलिया खबरी होकर मामसूला का सिला, मामसूला अपने सिला से मिल के खबर हो गई। हद्दु मुबतदा की, मुबतदा खबर जुमला इस्मिया खबरिया हो गया। अब मैंने दो जुमलों की तरकीब पढ़ी, दो जुमले बयान करने लगा हूँ। दो जुमलों में चेहरे की हद बयान की गई है कि लंबाई के लिहाज से चेहरे की हद क्या है और चौड़ाई के लिहाज से चेहरे की हद क्या है। कहते हैं जी लंबाई के लिहाज से चेहरे की हद पेशानी की सतह की इब्तिदा से, पेशानी की ठोड़ी के नीचे तक है, और चौड़ाई के लिहाज से वो है जो दो कानों की लौ के दरमियान, एक कान की लौ ये जो जहाँ से कान शुरू होता है यहाँ से लेके दूसरे कान जहाँ से शुरू होता है उसके दरमियान जो है ये चेहरे की हद है चौड़ाई के लिहाज से, और ये लंबाई के लिहाज से वो पेशानी की सतह, पेशानी जहाँ है पेशानी का सिरा, सतह माने सिरा, वो पेशानी का सिरा वहाँ से लेकर ठोड़ी के नीचे तक, ये चेहरे की हद हमने पढ़ ली लंबाई और चौड़ाई के लिहाज से। हम तर्जुमा करने लगे जी, ये हुज़मी का मर्जे वज है, और चेहरे की हद लंबाई के लिहाज से, ये तमीज़ का तर्जुमा है, और चेहरे की हद लंबाई के लिहाज से पेशानी की सतह की इब्तिदा से है ठोड़ी के नीचे तक, ये मुबतदा खबर का तर्जुमा भी हो गया, और बे ज़मीर का मर्जे फिर चेहरा, और चेहरे की हद चौड़ाई के लिहाज वो है वो जो दोनों कानों की दोनों लौ के दरमियान। जी हमने जहां तक पढ़ा था तरकीब तर्जुमा कर दिया। वसानी गसलु यदई ही माँ मिरफ़ई ही व सालिस गसलु रिजलई ही माँ काबई ही व राबियु मसहु रुबी रासे ही, ये तीन जुमले मैंने इबारत पढ़ी। इन तीन जुमलों की तरकीब बिल्कुल आसान है जी। असानी मुबतदा है जैसे अलवलु, गसलु ये खबर बनेगी लेकिन लफ्ज़ गसलु आगे मुजाफ है क्योंकि नकरा है, यदई भी नकरा है, आगे ही मारफा है, और यदई ही जैसे मैंने कहा शामतई नहीं था, ये यदई नहीं था, नून इजाफत की वजह से गिर गया। तस्निया जमा मुजक्कर सालिम का नून इजाफत की वजह से गिर जाता है। माँ मिरफा कई, माँ मुजाफ है जी, मिरफा कई ही ये भी बिल्कुल उसी तरह, यदई ही शामतई उसकी तरह मुजा मुजाफिल है, ये माँ मुजाम मिरफा कई मुजाफिल है, मुजाफ ही जमीर मुजाफिल है, मुजा मुजाफिले मिल के मुजाफिल है माँ का, और माँ मुजा मुजाफिले मिल के गसल का मुजाफिल है, मफूल फ़ी गसल का मफूल फ़ी गसल अपने मुजाफिल है, चूँकि यदई मुजाफ ही ज़मीर मुजाफिल है, मुजा मुजाफिल है, मुजाफिल है हो गया गसल का, गसल मुजाफ अपने मुजाफिल है, मफूल फ़ी से मिल के असानी की खबर मुबतदा खबर जुमला इस्मिया खबरिया। वसालिसु गसलू रिजलई ही
माँ का भाई बिल्कुल उसी तरह जी, मैं दोहराऊंगा नहीं, ये माँ का भाई गसल का मफूले भी और गसल खबर है और आगे वही तरकीब जो मैंने बता दी। वर राबी मुबतदा है जी, मसहू रुब ई रासी ही, कायदा याद रख लें आखिर में मारफा है, ये भी नकरा ये भी नकरा ये भी नकरा, जितने पहले नकरे हैं सारे मुजाम मुजाफल है और ये मसहू खबर है अर राबियों की। तीन जुमले पढ़ लिए, इन तीन जुमलों में जो सबक है वो आसान है। पहला फ़र्ज़ हमने वज़ू का पढ़ा चेहरे को धोना, उसकी हमने चेहरे की शरह पढ़ी। अब दूसरा फ़र्ज है जी दोनों हाथों को धोना कोनियों समेत। तीसरा फ़र्ज है जी दोनों पाँव को धोना टखनों समेत। चौथा फ़र्ज है जी चौथे सर का मसा करना। ये मैंने सबक बयान कर दिया जी, तर्जमा करने लगो। दूसरा फ़र्ज अपने, इसका क्या कहते हैं, ज़मीर का माना क्या करना है, इस ज़मीर का मर्जे कौन है, वो बंदा क्या है जी। दूसरा फ़र्ज अपने हाथों को धोना है अपनी कोनियों समेत। दोबारा दूसरा फ़र्ज अपने हाथों को धोना है अपनी दोनों कोनियों समेत। और तीसरा फ़र्ज अपने पाँव, अपने दोनों पाँव को धोना है अपने दोनों टखनों समेत। चौथा फ़र्ज अपने सर के चौथे हिस्से का मसा करना है जी। जहाँ तक मैंने तरकीब की वहाँ तक हमने पढ़ लिया। वसाबाबुहु इस्तिबाहतु माला यहिलु इल्ला बिही वहुवा हुक्मुहु दुनियावियु वहुक्मुल उखरवियु अस्सवाबु फिल आखिरा। यहाँ तक पढ़ने लगा हूँ जी। साबाबुहु ये मुबतदा है जी, मुजा मुजाफिल है। इस्तिबाहत नकरा आगे माँ मारफा मसूला, पहला नकरा दूसरा मारफा मुजा मुजाफिल है, इसलिए तनवीन नहीं पड़ी जी, मुजाफ हो रहा है, मुजाफ पर तनवीन नहीं आती। माँ मसूला ला यहिल्लु फ़ेल है, फ़ाइल इसके अंदर है, इल्ला हर्फ इस्तिस्ना बिही जार मजू ज़र्फ़ मुस्ता वो क्या उसे कहते हैं, मुस्तस्ना मुफर्रक होकर ला यहिल्लु का मुतल्लिक है, फ़ेल अपने फ़ाइल और मुतल्लिक से मिलकर, सिला माँ मसूला सिला मिलके, इस्तिबाह का मुजाफिल है मुजा मुजाफिल मिलके, साबाबुहू की खबर मुबतदा खबर जुमला इस्मिया खबरिया। आगे हुआ ज़मीर मरफू मुनफसिल तरकीब में मुबतदा बनती है। हुक्मुहू हमारा कायदा के इसम के साथ ज़मीर आए बाद में मारफा आए, तो अक्सर तौर पे वो इसम जिसके साथ ज़मीर आई मुजा मुजाफिल मिलके मौसूफ़ और मारफा सिफत। ये हुक्मुहू मुजा मुजाफिल मिलके मौसूफ़ है जी, अद दुनियावी इसकी सिफत है, मौसूफ़ सिफत मिलके हुआ की खबर मुबतदा खबर जुमला इस्मिया खबर। हुक्मुहू अल उखरवी बिल्कुल वही तरकीब जो इसकी है, नहीं बोलूंगा नहीं। अस्सवाबु फिल आखिरा, अस्सवाबु फिल, अगर अस्सवाब मजदर नहीं है तो जुलहाल फिल आखिरा, ये तरकीब में साबितन के मुतल्लिक के हाल जुलहाल हाल मिलके खबर। हुक्मुहू की वही तरकीब जो इसकी थी, मुबतदा था हुक्मुहुल उखरवी ये वाला मौसूफ सिफत है, अस्सवाबु खबर अगर मजदर है, लगता है मजदर नहीं है, सवाब लफज मजदर नहीं है, अस्सवाबु जुलहाल है फिल आखिरा इसका हाल है मुतल्लिक साबितन के, क्योंकि मारफा के बाद जार मजरूर आ जाए तो जुलहाल हाल मेल के ये खबर है मुबतदा खबर जुमला इस्मिया खबरिया। पढ़ने लगा इन दो जुमलों में क्या बयान हुआ, वुजू का सबब क्या है, वुजू का दुनियावी हुक्म क्या है, वुजू का उखरवी हुक्म क्या है। वुजू का सबब है जी उस चीज़ का जायज़ होना जो जायज़ नहीं होती मगर वुजू के साथ, जो वुजू के बगैर जायज़ नहीं होती उसका जायज़ होना, ये वुजू का सबब है। आगे जी यही वुजू का दुनियावी हुक्म है। उखरवी हुक्म आखरत में सवाब है, ये वुजू का मैंने दुनियावी हुक्म ही पढ़ दिया, वुजू का दुनियावी हुक्म वही है जो वुजू का सबब है और उखरवी हुक्म क्या है जी आखरत में सवाब। तर्जुमा, और वुजू का सबब उस चीज़ का जायज़ होना है जो जायज़ नहीं होती मगर वुजू के साथ, और वो ये हुआ का मर्जे इस्तिबाहत हुआ है जायज़ होना, और वो जायज़ होना वुजू का दुनियावी हुक्म है। ये मर्जे ढूंढा करें यार, वुजू का सबब उस चीज़ का जायज़ होना है जो जायज़ नहीं होती, जो जायज़ नहीं होती, जो चीज़ जायज़ नहीं होती मगर वुजू के साथ, ये हीज़ में कमर जो फिर वुजू है। वुजू का सबब उस चीज़ का जायज़ होना है जो चीज़ जायज़ नहीं होती मगर वुजू के साथ, और वो जायज़ होना और वो वुजू का दुनियावी हुक्म है, और वुजू का उखरवी हुक्म आखरत में सवाब है जी। आगे जा रहा हूँ मैं,
व शर्त वजूबी अल अक्ल वल बुलूग वल इस्लाम व कुदरत अल इस्तेमाल अल माइल काफी व वजूद अल हदस व आदम अल हैदी व निफासी व दईक अल वक्त। यहां तक पढ़ने लगा हूं, बिल्कुल तरकीब आसान है। शर्त वजूबी ही बार बार कायदा बता दिया, ये मिल मिला के मुजाम मुजाफिल है, ये मुबतदा है जी। अल अक्ल खबर है लेकिन मातूफ अल है, अल बुलूग मतूफ अव्वल, अल इस्लाम मतूफ सानी, अलाम जार इस्तेमाल मुजाफ, अल माइल कावी मसूस से मिलकर मुजाफिले, मुजाम मुजाफिले में के मजरूर, जार मजू मिलकर कुदरत उनके मुतालिक, और इसका भी अतफ हो गया अल अकल पे, तीन मातूफ हो गए। व वजूद अल हदस मुजाम मुजाफिले मिलकर, ये भी मातूफ। आदमुल हैदी वन निफासी है, निफास का तब हैज पे हैज मतूफल है, मतू मिल के अदम का मुजाफिल है, मुजाम मुजाफिल मिल के, इसका भी अकल पे अतफ। व दई कुल वक्त पढ़ना है जी, इसका भी अतफ अकल पे, अकल मतूफल है अपने सारे मतूफा से मिलके, शर्त वजूबी की खबर, मुबतदा खबर, जुमला इस्मिया खबरिया जी। पढ़ने लगा हूँ, इसके अंदर क्या बयान हुआ, वजू के वाजिब होने की शर्त, वो काफ़ी है, एक नहीं है। वजू के वाजिब होने की पहली शर्त है अकल, कि अकलमंद होना। दूसरे जी बालिग होना, नाबालिग पे वजू फ़र्ज नहीं, अकल जो नहीं जिसके पास उस पर वजू फ़र्ज नहीं, वाजिब नहीं। मुसलमान होना, माए काफ़ी के इस्तेमाल पे कादर होना, यानी वो पानी जो वजू के लिए काफ़ी है उसके इस्तेमाल पे कादर होना, कि बंदा उसके इस्तेमाल पे कादर है, ये भी शर्त है। हदस का पाया जाना, कि बंदा पहले बेवजू होगा तो वजू होगा, वाजिब होगा, अगर पहले वजू है तो वजू वाजिब तो नहीं होगा। निफास हैज का ना होना, अगर होगा तो वजू तो वाजिब नहीं होगा, क्योंकि उसका वजू करेगी तो फिर भी नहीं होगा। वक्त का तंग होना, इसका मतलब है कि 5 मिनट नमाज का वक्त खत्म होने में रह गए, अब बंदे पे वजू वाजिब है, क्योंकि उससे पहले तो नमाज लेट भी कर सकता था, अब वाजिब है कि वजू करे और नमाज पढ़े। वक्त का तंग होना, क्या जी, वक्त का जी, मैंने तर्जमा कर दिया, सबक बयान कर दिया। वुजू के वाजिब होने की शर्त अकल है, बालिग होना है, मुसलमान होना है, माय काफी के इस्तेमाल पे कादर होना है, हदस का पाया जाना है, और हैज निफास का ना होना है, और वक्त का तंग होना है। बस शर्त सेहती सलासतन उमूमुल बशरा बिल मा इतहूर व इन किताब मा युनाफी मिन हैदिन व निफासिन व हदसिन व ज़वाल मा यमना वसूल अल मा इलल जसद। शर्तु सेहती ही तरकीब हो गई जी, मुबतदा हो गया, मुजाम मुजाफिल है, सलासतुन खबर, मुबतदा खबर, जुमला इस्मिया। उमूमुल बशरति बिल मा इतहूर, ये बिल मा इतहूर मौसूस में के मजरूर जार मजरूर उमूम के मुतल्लिक, और बशरा मुजाम मुजाफिल मिल के ये खबर है, अव्वालुहा निकाल लें, और उमू माँ भी पढ़ सकते हैं आनी का मफूल, और उमू मू मतूफ अलह बना के, इसको मातूफ बना के, और इसमें मतूफ बना के बदल भी बना सकते हैं सलासा तून से, वो तीन तरकीबें जिस चीज़ का इजमालन जिक्र हो फिर तफसील आ जाए, तफसील में तीन तरकीबें होती हैं, वो तीनों बन सकती हैं, तो मैंने इसकी तरकीब कर दी। बार तवज्जो से सुनना जी, ये मीन बयानियाँ हैं, माँ मौसूला के बाद आने वाला मीन अक्सर बयानिया होता है, और मीन बयानिया मारफा के बाद आए तो हाल होता है, नकरा के बाद आए सिफत होता है, या मीन बयानिया मारफा के बाद है। तवज्जो से सुनना, हैज निफास हदस ये मतूफला दोनों मतूफे से मिलके मजरूर जार मजरूर मिलके साबी तन के मुतालिक होके हाल, युनाफी के अंदर जो हुआ ज़मीर है वो जुलहाल, जुलाल आल मिल के फ़ाइल, युनाफी फेल अपने फ़ाइल, मफूल से मिलके माम सुला का सिला, मौसूल सिला मिलके इन किता का मुजाफिले, मुजाम मुजाफिले मिलके खबर, या आनी का मफूल, या इसका उमूमुल बशर पे अतफ। व ज़वाल मा यमना वसूल अल मा इलल जसद, ज़वाल मुजाम माम सुला यमना फेल हुआ फ़ाइल वसूल अल मा इलल जसद, इलल जसद ये वसूल के मुतालिक है जी, वसूल मजदर अपने मुजाफिल मुतालिक से मिलकर यमनऊ का मफूल है, फेल अपने फ़ाइल मफूल से मिलकर माम सुला का सिला, माम सुल सिला मिल के जवाल का मुजाफिल, मुजाम मुजाफिल मिल के, या साली सुहा की खबर, या आनी का मफूल, या इसका अतफ उमूमुल बशरा पे, वो मतूफल है अपने मतूफ अव्वल मतूफ सानी से मिल के सलासतुन से बदल। जी ये मैंने कर दिया, इसका मैं बयान करने लगा हूँ। वुजू के सही होने के लिए तीन शर्तें, सही होने के लिए पहली शर्त है कि जिल्द का आम होना पाक पानी के साथ, कि जिल्द के ऊपर पाक पानी बहाया जाए, आम बहाना। दूसरी शर्त है
कि जो चीज वुजू के मुनाफी है उसका ना होना, हैज निफास हदस उसका ना होना, ये नहीं कि बंदा वुजू कर रहा है और खून आ जाए औरत को हैज का या निफास का, या बंदा वुजू कर रहा है या औरत कर रही है उसको वो क्या उसे कहते हैं हवा खारिज हो जाए, इसे वुजू नहीं होगा। तीसरी शर्त है जी वो चीज़ जो पानी के जिस्म तक पहुंचने को मना करती है उसका ज़ायल होना, उसका क्या होना जी। ये तीन शर्तें मैंने पढ़ दी वुजू के सही होने की, वुजू के सही होने की शर्त तीन हैं। तीन में से पहली जिल्द का आम होना है पाक पानी के साथ, तीन में से दूसरी उस चीज का मुनकते होना है जो चीज वुजू के मुनाफी है यानी हैज निफास हदस, तीसरी तीन में से तीसरी उस चीज का जाहिल होना है जो चीज जिस्म तक पानी के पहुंचने को मना करती है, ये वसूल की फाइल की तरह इजाफत है, उस चीज का जाहिल होना जो चीज जिस्म तक पानी के पहुंचने को मना करती। आखिर में कशम इन वशाम इन ये मिसाल दी है और इसकी तरकीब 12 पढ़ा दी कि ये मिसालों की खबर होगा मुबतला मौजू की साबित उनके, ये मिसाल है उस चीज की जो पानी के पहुंचने को मना करती, वो चीज क्या है कशम इन वशाम इन चर्बी और मोमबत्ती की मिसाल है, उसकी मिसाल जो पानी के जिस्म तक पहुंचने को क्या करती मना करती है, ये उसकी मिसाल है। उसकी मिसाल जो पानी के जिस्म तक पहुंचने को मर करती है मोमबत्ती और चर्बी की मिसल है। तो आज का हमारा सबक नंबर 17 वुजू के बारे जो फसल है वो अल्लाह के फजल करम से मुकम्मल हो गई।